हेलो दोस्तों, आज हम लोग एक ईयरफोन का अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने वाले हैं। जो कि ईयरफोन है वो है Realme Buds। तो मैं आपको बता दूं, ये है इसका बॉक्स पैक। ये मैं आपको बता दूं, इसका हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाले हैं और इसका रिव्यू भी करने वाले हैं। कैसा ईयरफोन कैसा है, इसकी मिड्स कैसे है, बेस कैसा है, ट्रिबल कैसा है, वो सारी चीजें हम लोग जानने वाले हैं। वायर क्वालिटी कैसा है, माइक्रोफोन की क्वालिटी कैसी है। तो मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिए। मैं हूं प्रियांशु सिंह और हमारे चैनल हिंदुस्तानी 360 में मैं आपका स्वागत करता हूं। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये है Realme Buds जो ओप्पो की तरफ से आता है। तो जैसा आप देख रहे हैं, जो इसकी पैकेजिंग है काफ़ी अच्छी है। येलो कलर के बॉक्स है, तो हम लोग इसे ओपन कर लेते हैं। उसके पहले हम लोग देख लेते हैं बॉक्स पे क्या क्या स्पेसिफिकेशन मेंशन है। तो ये ब्लैक कलर का है, इम्पीडेंस 32 ओम है, साउंड प्रेशर लेवल 106 डेसिबल है, फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज है। और जो प्राइसिंग इस पर 699 लिखा हुआ है, लेकिन ये 499 का है। और जो मैं आपको बता दूँ, स्पीकर साइज है वो 11 mm का है। तो हम लोग इसे ओपन कर लेते हैं जल्दी से। और पहले ये देखिए, ये है बड्स। जैसा आपके ईयर में प्लग हो, मीडियम, लार्ज, स्मॉल, वैसा आप अपने ईयरफोन में आगे आप पुट कर सकते हैं इसे, जैसे कि आपको साइज़ जो है सुफिशियंट लगे। और उसे हम लोग निकाल लेते हैं। तो ये देखिए, काफ़ी स्टाइलिश जो है पैकिंग है। लिखा हुआ है प्राउड टू बी यंग, यहाँ Realme, जो कि ओप्पो का सब ब्रांड है। और देख रहे हैं काफ़ी स्टाइलिश पैकिंग है, काफ़ी मॉडर्न, काफ़ी स्टाइलिश। काफ़ी मैं प्रभावित हुआ हूँ इस चीज़ से, जिसकी पैकिंग स्टाइल है। तो बॉक्स में चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ये भी कुछ आपको मिल जाता है यहाँ पे, मैनुअल गाइड, जो यहाँ पे मेंशन किया हुआ है आपको रिमोट के बारे में, जो भी माइक्रोफोन रिमोट है और अदर चीज़ें वारंटी रिलेटेड, वो सारी चीज़ें यहाँ सबमिट है। तो हम लोग देख लेते हैं वायर क्वालिटी। तो यहाँ देखिए, वायर क्वालिटी के ऊपर एक लेयर लगा हुआ है, जो कि कपड़े का लेयर है और जो काफ़ी अच्छा लगता है, काफ़ी शानदार लगता है। मैं आपको बता दूँ, काफ़ी वायर क्वालिटी से मैं काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हूँ। और देख लेते हैं इस बॉक्स में क्या कुछ आपको मैनुअल गाइड वगैरह है, नहीं है जी हाँ। तो यहाँ भी देख लेते हैं कुछ और भी है, नहीं। यहाँ पे मैनुअल गाइड्स एक छोटा सा दिया गया है, जो काफ़ी डिसेंट है। वैसे देखते हैं, JBL में आपको 3-4 पेज का दिया जाता है, JBL हरमन, वो मुझे थोड़ा समझ में नहीं आता है। यहाँ पे काफ़ी लिमिट में और काफ़ी अच्छा दिया गया है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, जो दोनों बड्स हैं पीछे की तरफ मैग्नेट है, आप देख रहे हैं। तो ये है Realme Buds। जैसा कि मैं आपको बता दूं, पीछे से मैग्नेट है, दोनों एक दूसरे से चिपक जाते हैं। जो दोनों बड्स हैं एक दूसरे से, आप जैसा कि देख रहे हैं, ये देखिए दोनों एक दूसरे से चिपक गए हैं। और ये जो टेक्नोलॉजी है, जो ये मैग्नेट टेक्नोलॉजी है, ये 500 रुपीज के अंदर Realme ही प्रोवाइड करता है और ब्रांड्स में आपको ये देखने को नहीं मिलता है। और जो इसकी वायर की क्वालिटी है वो काफी अच्छी है। मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आपको कुछ कोटिंग लगी हुई है, ये प्लास्टिक और कपड़े की मिक्स लग रही है, लेकिन ये काफी अच्छा लग रहा है। जैसे आप स्नेक के ऊपर देखते हैं ना आप, वो बिल्कुल ही शाइनिंग करता है, वैसा ही यहाँ पे लग रहा है। और जो माइक्रोफोन है यहाँ पे आपको जो है काफी थोड़ा सा बड़ा मिलता है, लेकिन वॉइस की क्वालिटी काफी अच्छी जाती है। यहाँ पे आप वॉल्यूम प्लस, माइनस और फॉरवर्ड आप कर सकते हैं इस माइक्रोफोन के द्वारा। जी हाँ, तो माइक्रोफोन की क्वालिटी अच्छी है। अगर मैं ड्राइवर की बात करूं, तो ड्राइवर यहाँ पे 11 mm का नियोडिमियम मैग्नेट के साथ डायनामिक ड्राइवर दिया गया है, जो कि काफी अच्छा है। मैं आपको बता दूं, अगर फ्रीक्वेंसी की बात करूं तो 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज है, ये भी काफी डिसेंट है। अगर इंपीडेंस की बात करूं तो 32 ओम है, ये थोड़ा सा ज्यादा है। अभी हम लोग इसके बारे में बात करने वाले हैं। अगर सेंसिटिविटी की बात करूं तो ये 106 डेसिबल है, जो ये भी काफी अच्छा है। जी हाँ, तो ये सारी चीजें क्या करती हैं, तीन चीज को बहुत अच्छे से रिप्रेजेंट करती हैं, जो है मिड्स, बेस और ट्रेबल। ये तीन चीजों को, अगर ये सारी चीजें अगर बैलेंस नहीं है, तो ना आपको बेस अच्छा मिलेगा, ना ट्रेबल अच्छा मिलेगा, ना आपको मिड्स अच्छा मिलेगा। तो यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं कि ये ईयरफोन की ये तीनों चीजें कैसी हैं। तो देखिए, ये बिल्कुल ही उसी स्पेसिफिकेशन के साथ आता है जो MI बेसिक आया था, 399 रुपीज में था। उसकी साउंड क्वालिटी मुझे एक वर्ड में आपको बता दूं, बिल्कुल ही बकवास लगी थी। जी हाँ, ईयर पे बम फोड़ देता था, बिल्कुल ही मुझे बिल्कुल ही अच्छा नहीं लगा था, मेरे ईयर में पेन होने लगता था। लेकिन अगर इसकी मैं बात करूं तो सेम स्पेसिफिकेशन होने के बावजूद जो इसकी क्वालिटी है उससे ज्यादा अच्छी है। जी हाँ, MI बेसिक अगर आप लेने वाले हैं तो बिल्कुल इसके लिए जाइए, वो उस ईयरफोन से ये काफी ज्यादा अच्छा है, क्योंकि इसमें वोकल्स काफी ज्यादा क्लियर आते हैं, बेस ठीक ठाक आते हैं, जो ट्रेबल है वो भी काफी अच्छा आता है। अगर आप बेस के लिए अगर इसके लिए जा रहे हैं, अगर आप बेस के लिए ईयरफोन ढूंढ रहे हैं
अगर आप Realme Buds के लिए जा रहे हैं तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि ये बेस लवर्स के लिए नहीं है। इसमें वोकल्स काफी ज्यादा क्लियर आते हैं। तो यहाँ पे जो 32 ओम है, यहाँ पे जो इसे बैलेंस किया गया है, न कि Redmi की तरह जो है बिल्कुल ही ईयर में बम फोड़ने के लिए जो है पावर कंजम्पशन ज्यादा ले और क्वालिटी भी जो है ईयर में बम फोड़ने वाला दे। तो ऐसा नहीं है, यहाँ पे ऑप्टिमाइजेशन देखने को आपको मिलता है। तो उससे अच्छा ईयरफोन यहाँ पे आपको मिलता है और ऑप्टिमाइज ईयरफोन मिलता है। जो बेस है वो ठीक ठाक आता है। मैं आपको बता दूं, बिलो एवरेज आता है। ट्रेबल है वो आपको अबव एवरेज मिलता है, और जो बेस है वो भी आपको बिलो एवरेज मिलता है। तो मिड्स है वो भी आपको ठीक ठाक मिल जाता है। बेस लवर है तो बिल्कुल मैं आपको कहूंगा Realme Buds की बजाय कोई और ईयरफोन आप तलाश करें, क्योंकि ये जो है बेस के लिए नहीं है। अगर आप हैवी बेस लवर हैं तो ये नहीं है। अगर आप बैलेंस साउंड चाहते हैं तो बैलेंस साउंड ये बिल्कुल आपको प्रोवाइड करेगा। बेस भी आपको ठीक ठाक मिल जाता है, और जो है ट्रेबल भी आपको ठीक ठाक मिल जाता है, और बेस है वो भी ठीक ठाक मिल जाता है, और मिड्स है वो भी ठीक ठाक मिल जाता है। क्योंकि जो बेस, एक होता है बेस लवर, एक होते हैं बैलेंस, और एक होते हैं वोकल्स। अगर आप वोकल्स के लिए जाते हैं तो ये बिल्कुल सही है। अगर आप बैलेंस के लिए जाते हैं तो बैलेंस में थोड़ा सा बिलो एवरेज है ये, लेकिन बैलेंस का बिल्कुल आपको काम करेगा। आपके ईयर में बिल्कुल भी पेन नहीं होगा इसको सुनते वक्त। बहुत ही अच्छा ऑप्टिमाइज किया गया है, बिल्कुल ही पेन नहीं होगा। जो बेस है वो थोड़ा सा लो है, लेकिन ठीक है, आपको वेल ऑप्टिमाइज ईयरफोन मिलता है। अगर आप 500 रुपए इस पे स्पेंड करते हैं, अगर आप बेस लवर नहीं है, हैवी बेस लवर नहीं है, तो आपको वो प्राइस जो है खलेगी नहीं। जी हाँ, तो ये मेरा ओपिनियन था, ये मेरा रिव्यू था इस ईयरफोन के रिलेटेड। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जी बहुत बहुत धन्यवाद। जी बहुत बहुत धन्यवाद।